अरे ये तो चंपा का पति राजू है और ये अपने दोस्तों के साथ पार्टी कर रहा है। चलो मैं चंपा के पास मैसेज भेजकर उसको यहाँ पर बुला लेती हूँ। अरे ये क्या, ये टेबल क्यों हिलने लगी है? लगता है इस जमीन के नीचे कुछ है और वो बाहर निकल रहा है। चलो जमीन पर कान लगाकर चेक करता हूँ कि ये आवाज कहाँ से आ रही है। अरे ये कौन है? अरे बाप रे, ये तो चंपा है। अरे चंपा तुम यहाँ कैसे आ गई? आज तो फिर से मुझसे छुपकर पार्टी कर रहा था, आज तुझे नहीं छोड़ूंगी राजू। अरे ये क्या, इन दोनों ने फिर से राजू को बचा लिया। अबे राजू जल्दी जल्दी भाग, चलो इस घर के अंदर छुप जाते हैं। अबे साले कहाँ छुप गए तुम लोग? आज चाहे जहाँ छुप जाओ, तुम दोनों को नहीं छोड़ूंगी मैं।